अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, की हाल चाल है दोस्तों। पिन का सियालकोट दे विच तुहानू खुश आमदीद। लो जी दोस्तों, माशाल्लाह नवी डील आ गई है। सवाड़ वाला दिन है, जैसा कि सब दोस्तों को पता है सवाड़ नू नवी डील लगती है। माशाल्लाह जी पीसा का शौक कर लो। 18 पीस ने बच्चे प्लस पट्ठियाँ पट्ठे शौक कर लो, तुहाडी अखां दे सामने ने। माशाल्लाह जी इस पीस का शौक करो, इस पीस का भी दोवां का शौक करो। देखो माशाल्लाह इस पट्ठी का भी शौक करो सियालकोटी।